उन्नीस सौ नब्बे में भी यहाँ से एम एल ए कराची के मेयर थे उन्नीस सौ सत्तावे में यहाँ से एम पी एरे बल्दियात थे और जितने बड़े पैमाने पर फारूक सत्तार भाई ने उसका काम किया है इस इलाके की गलिया आज भी गवाह है पाकिस्तान चौक पर पानी का भुगतान था पाकिस्तान बनने से पहले शादी था इलाके में पानी नहीं था लेकिन फारूक भाई के आने से पानी समेत बहुत सारे मसाइल हल हुए सैकड़ों नौजवानों को, को रोजगार मिला फारूक सत्तार भाई नए तो है नहीं इस इलाके के सबका एम एन ए रहे तो उनका भरपूर तालियों में ऐसा इस्तेमाल होना चाहिए ऐसा इस्तेमाल हो जाए पता चले कि फारूख भाई हमारे इलाके के एम एन ए बन चुके हैं भरपूर इस्तेमाल फारूक सत्ता भाई नारे इनतहाई काबिल एहतराम रुकन कमेटी कामरान फारूक भाई और यहाँ मौजूद मेरे तमाम तंजीम अहदेदारान चाहे वो सी ओ सी के हों चाहे वो बंस रोड टाउन के हों या इस यू सी और यहाँ के यूनिट के हों और उनके अलावा इफ्तार भाई जो कि एक रिटायर्ड सरकारी अफसर है जिन्होंने कराची का मास्टर प्लान बनाया था एम के दौर में जिसको तबाह बर्बाद किया पंद्रह सालों में उस सूबा हुकूमत ने जिसने न कराची को कुछ दिया ना लाड़काना को कुछ दिया नवाब शाह को कुछ दिया आप मेरा इशारा समझ गए होंगे तो इफ्तार भाई और आप सब मेरी बहने बेटिया मेरे भाई मेरे बुजुर्ग मेरे बेटे जो आहलियाने इलाका है आप सबकी खिदमत में वालेकुम आप सबसे पहले तो आप तमाम आहलियाने पाकिस्तान चौक और आहलियाने बंस रोड को कल के कामयाब तरीब मिसाल और अजीम अजीमुलशान जलसे की बेतहा मुबारकबाद मुबारक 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 एक अरसे के बाद कराची वालों ने ये बता दिया कि वक्ती तौर से हमें थोड़ा सा दबाया जा सकता है वक्ती तौर से हमें दीवार से लगाया जा सकता है आरसी तौर पर दौलत और पैसे की बुनियाद पर और खूस सरपरस्ती हासिल करके हमारी सीटें तो छीनी जा सकती हैं, लेकिन हमारे वजूद को ख़त्म नहीं किया जा सकता हमारा जो किरदार रहा पाकिस्तान के कयाम में उसे तारीख से बिताया नहीं जा सकता और अगर हमें जरा सा मौका मिले हमारे रास्ते की रुकावटें दूर हो तो हम फिर से वापस अपनी अजमत अपनी इज्जत और अपने फकाल को पाल कराने का हुनर अलमदुल्ला तो जानते हैं और कल के जलसे ने साबित किया कि पाकिस्तान बनाने वाले उनकी मौजूदा नजर और कराची की असमत को हमने बागे जिनामे जिस के साथ पाल किया साबित हुआ कि क्या गनीमत है सब्र मेरा साबित हुआ क्या गनीमत है सब्र मेरा अभी लबालक भरा नहीं हूँ वो मुझको मुर्दा समझ रहा है उसे कहो मैं मरा नहीं हूं और कल हमने और कल कराची वालों ने पाकिस्तान बनाने वालों उनकी मौजूदा नस्ल मेरे नौजवानों मेरी बहनों और बेटियों ने साबित किया कि अगर MQM को जबरदस्ती कराची से माइनस किया था तो फिर हम उसी एम क्यू एम को दुल्हन बनाकर लाखों की बरात ले गए थे हैं? लाखों की बरात ले गए थे एम क्यू एम को फिर दुल्हन बनाकर कराची में हम वापस ले आए अल्लाह की फसल गए तो फैसला तो कल हो गया पहले हम कहते थे तस्वीर करते थे कल के जलसे से पहले ये इंशाल्लाह 16 सीटें तो 22 में से जीत जाएंगे ऐसा ही है ना इमरान भाई असमा भाई ऐसा ही है ना इरफान भाई ऐसा ही है नहीं ये ऐसा ही है नहीं आपकी एक साजिश को आज फिर एक्सपोज कर देंगे फिर आज की ये साजिश हैं तेरा फारू भाई कोई नया तो नहीं है पुराने हैं तो भाई कहते ना बहुत पुराने हैं आजम मोहम्मद अली जिना और लिया खान के साथ पाकिस्तान भी मैंने ही बनाया कह दे भाई तो, तो जब से हर प्रोग्राम में लगे तो हैं, और इसी तरह कर रहे हैं, में चले कोई बात नहीं और कह रहे कि जब हम बहुत छोटे छोटे थे तब फल्का पाकिस्तान चौक आए थे मेयर बने थे एम एल ए बने मुझे याद है हमने इसी जगह पर अपनी कौमी और सूबा असेंबली की जो अवलीन और पहली नशिस्तें थी अलहमद उसकी तहरीक और उसकी कैंपेन भी इसी चौक से शुरू की आज फिर लेकिन मैंने आपको सन्मत नहीं बताया कब की बात है ये इरफान भाई आपको ये इरफान भाई आपको बता तो कल हम एम क्यू एम पाकिस्तान को दुल्हन बनाकर हुआ निकाह हुआ शादी हो गई एम क्यू एम की कराची से दोबारा माशाल्लाह, माशाल्लाह, दोनों को हत्या कर दिया गया था भाई आपस में दोनों को लड़ा दिया गया था दोनों को अलग कर दिया गया था कल हमने दोनों को मिला दिया अब आ, कल था शादी थी अब फरवरी को तो खाएंगे हम सब तो अल्लाह ने बहुत कामयाबी दी अल्लाह ने हमारी इज्जत एहतराम और वकार को बुलंद किया हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करे काम है हमारे बच्चे हमारी बहने बेटिया मायूसी में थी हमारी बहने हमारी माए इंतजार करती है कि कब गैस आएगी ये सारी गैस जो सारी निकलती सिंध से निकलती यहाँ के कुओं से बलोचिस्तान के कुओं से निकलते हैं निकलती है न बलोचिस्तान के शहरों में है न सिंध के शहरों में है लेकिन ये पाई जाती है पंजाब में पंजाब में कहीं भी चले जाए गैस की लोड ऐसी नहीं जैसी मेरी आप अच्छा फिर वजह क्या है कि गैस के खुमे भी खत्म हो रहे लेकिन एक वजह यह है हम तकसीम थे हम कमजोर थे हम भी उलझन में थे कि हाँ अगर एमकेएम से कोई गलतियां हुई तो हमने उनको लेकर एक ऐसा तजुर्बा कर दिया 2018 में कुछ सीटें तो हमारी गई और कुछ छीनी गई लेकिन इन चार पांच सालों में कराची को क्या मिला जब एम के माइनस हो गई कराची से तो क्या मिला मिला कुछ कराची को आखिरी पानी वक्त कमाल भाई के जमाने में नया आप के थ्री दस करोड़ गैलन योमिया इजाफी हुई के टू बहसी और बहसियत वजीर लाया 2000 99, 2000 तो ये आखरी पानी है दस करोड़ दस करोड़ में और आज, दावे कर रहे हैं कि मुझे एक मरतबा वजीराजम बना दो अबे भाई तो अपने पंद्रह साल का हिसाब तो दो तुम्हें और तुम्हारे आदमी को अब वजीरे आना बनने का हक हाँ नहीं है और तुम तो वजी बनने चले कराची को तो प्यासा मार दिया गैस हमारी पंजाब को या पता नहीं के पी के कहा दी और बिजली की लोड शेडिंग अलग जब एम क्यू अपने उप ना दो हजार तेरह तक तो ये गैस की लोड शेडिंग हमने सुनी नहीं थी सुनी थी गैस के बिल मुंह चढ़ाते हैं मजाक उड़ाते हैं हंसते हैं, हैं मैं आ नहीं रही तुम्हारे चूलों में लेकिन तुम्हारे इतने बड़े बड़े बिल दे रहे हैं। ऐसा जब मैं बिल को देखता ऐसा लगता है कोई आदमी चढ़ा रहा है बिल के अंदर से ऐसा लगता नहीं लगता बेटा लगता देखो बेटी भी है ना बेटा बेटी भी कह रही बिल आ रहा गैस नहीं आ रही बिजली का बिल आ रहा है बिजली नहीं आ रही इसलिए कि उन्होंने समझ लिया था कि ये फालतू के लोग हैं और ये पाकिस्तानी पहले दर्जे के पाकिस्तानी नहीं है तो बेटा कल के जलसे में हमने भी फैसला किया कि अगर हम पाकिस्तानी नहीं तो फिर कोई पाकिस्तानी नहीं हमसे बड़ा कोई पाकिस्तानी हो ही नहीं सकता अगर हम फर्सेंट जमीन नहीं है तो खुदा की कसम कोई नहीं है ये चलता है अगर चार हजार अरब रुपए का टैक्स मेरी बोरी कम्युनिटी ईमानदारी से देती बोरी कम्युनिटी बोरा कम्युनिटी अच्छा बोरा कम्युनिटी ईमानदारी से टैक्स देती मेरे हिंदू भाई ईमानदारी से टैक्स देते है जो ताजिर है कारोबारी है तनखा तबका है हमारी तनख्वाहों से टैक्स कटता है ऐसा है ये नहीं बेमन टैक्स देते हैं हर तरह का टैक्स हर तरह का भत्ता लूट मार मोबाइल छीने जा रहे हैं ये अलग टैक्स साल में दो मोबाइल कम से कम छीने जा रहे हैं अगर मोटरसाइकिल पे आप जा रहे गाड़ी में जा रहे हैं तो हो तो भी दोगी ये भी एक कहानी है तो इन सारी बातों को अगर रोकना है तो हर मोहल्ले हर गली हर इलाके का सियासी कंट्रोल कोई तो हम बात नहीं कर रहे वो वाला कंट्रोल मैंने वो अमिताभ का एक वो कोट कर दिया था कि टेंशन लेने का नहीं टेंशन देने का है तो मेरे साथी समझे कि टेंशन देना है तो वो मुखालिफ उम्मीदवार के दफ्तर में घुस गए और भाई ऐसा नहीं कर अपने अमल से अपने किरदार से अपने काम से अपने वोट से अपनी मोबिलाइजेशन से अपनी रैलियों से कि हम एक फैमिली है एक बड़ा खानदान है हमारी बहनों और बेटियों को भी जॉब मिलनी चाहिए छोटे कर्जे उनके पास भी होने चाहिए और बेनजीर इनकम सपोर्ट जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है वो इनकम सपोर्ट नहीं इनकम जनरेशन प्रोग्राम होने चाहिए अब एम के एम का प्रोग्राम हो और उसमें हो होगी आवाज राय अच्छा लगता है हमारा दौर आ रहा है अच्छा उनका तो टाइम आया था तो इसलिए वरना पटाखे फोड़े कोई एफआईआर हमारे ऊपर हो ये भी है कि नहीं है हैं ऐसा ही है ना लेकिन अब इंशाल्लाह ताला आप, आप लोग भी आकर बैठे ना मुझ पर एफआईआर कोई कटेगी ना आप पर कटेगी भाई कम से कम इतनी गारंटी तो मैं बीच में दे रहा हूं मैंने पहले लोग वो करती के फारूक सत्ता पड़ागा बूढ़ा अब किसने ये नहीं बता और हम अब हमनावा में सबके नाम या पैसठ सौ आदमी तो गिनती नहीं तोल तोल के एफ आई आर में नाम डाले जाते तो भाई हमें भी वोट इस तरह डालने हैं कि गिनती गिनने में ना आए तोल तोल के नाम से इसमें तो बाबोर समझ जाएगी बात आज समझ रहे हैं और कुछ बातें सिर्फ इशारा होती है जैसे एयू खान का गैस आता था इंटरमीडिएट के एग्जाम से पहले हैं गैस आता था बस कि इस तरह तो वो गैस है कि अगर गिजरी से ये लक्ष्य है ना गिजरी भी है वहाँ तेरह हजार वोटर है और अल्लाह नगर करे वहां से वो हमारे मुखालिफ अगर वो ग्यारह हजार साढ़े ग्यारह हजार वोट डर पाते है अस्सी फीसद जो डर ही नहीं सकते तो अगर यहाँ कितने वोट जॉन हैं भैया जॉन आपको याद होना चाहिए कितने वोट है तो हमारे अट्ठारह हजार में से फिर हमारे भी पंद्रह तो पढ़ने चाहिए ना अगर उनके ग्यारह पढ़े तेरह में से तो अट्ठारह में से हमारे भी पंद्रह पढ़ेंगे तो तब जाके तो हम उनका मुकाबला बराबर करेंगे तो भाई पंद्रह हजार वोट डलवाने का बंदोबस्त करें अब ये करवाना है लाजमी सुबह जल्दी उठना है गाड़िया करनी है मोटरसाइकिले करनी है क्योंकि मसला मुझे वोट नहीं चाहिए इफ्तार भाई को नहीं चाहिए इस मरतबा बेटा जरा इधर आ छोटी छोटी आ जाने जा। भी इतने बच्चे छोड़े वो सब आ जाए ये सो गई निशानी आजा आजा, आजा, आजब चलो भाई और भी बच्चे निकाले भाई यार मैं निकाल दिए इधर आ जाओ इधर आवाज आ जाओ आ, आ जाओ भाई ये बच्चे बताओ कि इस मर्तबा ये वोट किसे चाहिए भाई को चाहिए। भाई को तो नहीं चाहिए, तो चाहिए। आप क्यों क्योंकि तो आपको में के मिले। तो मिले। अच्छे मिले आपको आगे जाके सारी सहूलत मिले और पानी मिले घरों और आपके बच्चे में गैस मिले इसलिए आपको वो चाहिए सब पारिवारिक हमें चाहिए हाँ और फिर हमारे दो लाख बच्चों को मैट्रिक में फेल किया गया नाइन्थ और तो टेंथ में और एक लाख बच्चों को इंटरमीडिएट में बस अब यही कैसा रह गई थी यहाँ भी उन्होंने हमें जिमा कर दिया ये नस्ल खुशी है ये कतले आम है मेरिट का तालीम का हमें उसके खिलाफ भी मुनसम तो। तहरीक चलानी है हेलो बलो अच्छा ये हमें, हमें वोट चाहिए हमें वोट चाहिए, हमें चाहिए।, हमें चाहिए। था था त्या त्या हमें क्या, है। क्या था था था। हमें वोट चाहिए

इस बार पतंग हमारी है इंशाल्लाह इस बार हम पतंग हमारी है इस बार हम आ आ इस बार हमारी पतंग हमारी पतंग हमारी है इंशाल्लाह बार पतंग हमारी है इंशाल्लाह चलो भाई चलो भाई इस बार पतंग हमारी है डोर आपकी है ये ले लो डोर आपकी है डोर डोर आपकी है डोर की डोर आपकी है इस बार पतंग हमारी है डोर आपकी है डोर आपकी है डोर आपकी है चलो मेरा डोर बड़ी हो गए ना सुनो, चलो सर मैं अंडा बनूंगी और बेटी मैं इतना अच्छा

बड़ा मुश्किल काम भी होता है ना आखिरी शेर और इजाजत वो जो हमारा शहर छीना गया हमसे ले लिया गया सत्तर सीटें यूसी की कम करके हमें इलेक्शन से बाहर कर दिया गया हमें बॉयकॉट पर मजबूर किया गया और पांच फीसद वोट लेकर कराची पर कब्जा कर लिया गया तो उन कब्जा कीरों के लिए भी मैसेज है कि हम अपने तेवर आठ फरवरी को बताएंगे हम अपने तेवर आठ फरवरी को बताएंगे शहर तुम चीन लो हुकूमत हम बनाएंगे चीना पाकिस्तान एक्ट होने वाली पदाई ताइाबाद